साउंड इफेक्ट, हाँ वही साउंड इफेक्ट जो आपकी सिनेमैटिक वीडियो को और भी ज्यादा बेहतरीन बना। और आप भी लोगों की तरह यही कर। पर मिलेंगे का जस्ट विजिट एपिडेमिक साउंड। यहाँ आपको लार्ज क्वांटिटी में सिनेमैटिक म्यूजिक और साउंड इफेक्ट का कलेक्शन मिलता है। जस्ट सर्च ऑन प्ले स्टोर एपिडेमिक साउंड। बस आपका काम हो।